हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम नीरज है और मैं प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत हार्डवेयर का कोर्स कर रहा हूं, जो कि मैक्स एजुकेशन सोसाइटी में कराया जा रहा है। कोर्स का नाम है फील्ड टेक्नीशियन कंप्यूटिंग एंड पेराफेरल्स है। आज मैं आपको लैपटॉप पर असेंबल करके दिखाऊंगा, फिर उसके बाद अनअसेंबल। पर उससे पहले मैं इन पोर्ट्स के नाम बता देता हूँ। ये हमारा लैन पोर्ट, ये हमारा बीजे पोर्ट, ये हमारा HDM पोर्ट, और ये हमारा DVD राइटर है। ये हमारा बैटरी चार्जर का पोर्ट है, ये हमारा वाईफाई पोर्ट है, और ये हमारा USB है। अब मैं इसको असेंबल करता हूँ। सबसे पहले इसकी बैटरी निकालेंगे। इसमें 3 पेच होते हैं, उसे बड़े आराम से खोलना होता है। ये हमारा ढक्कन खुल गया। ये हमारा DDR के 3 रैम है। ये हमारा कूलिंग फैन है। ये हमारा प्रोसेसर है। ये SATA की हार्ड डिस्क है। सबसे पहले मैं इसमें रैम निकालूंगा। अब मैं इसकी हार्ड डिस्क निकाल रहा हूँ। ये हमारा DVD राइटर है। ये हमारा असेंबल, ये सारा सामान निकल चुका है। अब मैं इसे लगा के दिखाऊंगा। ये हमारी हार्ड डिस्क लग चुका है, और अब मैं रैम लगाऊंगा। ये गोल्डन कलर का इसमें जो होता है, इसे अंदर करके उसके बाद दबाना होता है, और फिर लॉक लग जाता है अपने आप। करो। ये हमारा रैम लग चुका है। अब हमें DVD राइटर लगाएंगे। हमारा DVD राइटर लग चुका है। अब हम ये लगाएंगे। हम ये कवर लगाने से पहले हम बैटरी लगाएंगे, देखेंगे कि हमारा ये लैपटॉप वर्क कर रहा है या नहीं। ये हमारा फैन चल रहा है। अब मैं इसे बंद करके कवर लगा देता हूँ। कवर लगा।
हमारे लैपटॉप कंप्लीट हो चुका है और मुझे ये कोर्स करके मज़ा आया।